आगे बड़ बड़ चैलेंज पांड्यन को बिना केमिति करिवे सामना किए हेबो पांड्यन को जगह लगातार भावे नवम थर पर बीजेडी राज्य सभापति होइछंती नवीन पट्टनायक दल अप्रतिद्वंदी नवीन को आगे रही अनेक चैलेंज विरोधी आसन में नवीन को लगी दलर संगठन को सुदृढ़ करने बड़ आह्वान नहीं आसी दल में चली गोष्ठी कंदल को प्रशमित कर आग को बढ़ा बीजेडी सुप्रीमो आगे चैलेंज हो छिड़ा होइछि 24 वर्ष धरी क्षमतार रही बीजेडी एवं विरोधी सीट्रे रही समय सभापति भाव पुनर्बार निर्वाचित होइछंती नवीन चलित थर नवीन एका संगे सम्मुखीन होउछंती अनेक चैलेंज रे निर्वाचन पराजय पर दल भितर कुहुलुथिबा असंतोष वकफ भोट पर बड़ रूप नहीं दल भितर वरिष्ठ नेता परोक्ष तथा प्रत्यक्ष निष्पत्ति को नहीं प्रश्न उठाई दलीय कर्मी आशा आशंकार रही सेपरी दलर निष्पत्ति और दल परिचालना को नहीं संदिहान रही नेता और कर्मी यारी भितर दलर विभिन्न कमिटी गठन प्रक्रिया चली किंतु कमिटी गठन दलर सभापति लगी चैलेंज होइछि काहाकू केउ कमिटी रे नेबे और काहाकू बाद देबे ताहा उपरे नवीन करुछंती विचार विमर्श नले दल भितर असंतोष बढ़िबो निर्वाचन पराजय पर बीजेडी नेतांक मनरे थिबा असंतोष को वाकफ नियाते जाइछि किछि वरिष्ठ नेता दलर आभिमुख्य को नहीं प्रश्न उठाई आ किछि हेवी वेट एवं आउ किछि वेट एंड वाच मोड रे रहिछंती तेणु घर सजड़ा बीजेडी सभापति लगी सबुठू बड़ चैलेंज बीके पांड्यन सक्रिय राजनीति ओहरी जाइथिबा कहिथिले मध्य से दलर विभिन्न निष्पत्ति रे हस्तक्षेप करुथिबा अभियोग हेउछि याकु नै मध्य नेतांक मध्य रे असंतोष रहिछि पांड्यन को भूमिका बाबद रे स्पष्ट करबा सह नेतांकु नै नवीन को आगकु बढ़िबा को पड़िबो असंतोष प्रशमित करिपारे राजनैतिक व्यापार कमिटी नवीन बीजेडी सभापति रही द्वितीय क्षमता केन्द्र को नहीं दलर अनेक समय चर्चा होइछि विगत वर्षर प्रणव प्रकाश दास और बीके पांड्यन को ना चर्चा होइछि फल दल को लाभ कम क्षति और असंतोष अधिक होइछि तेणु एथर दल में कहीं द्वितीय क्षमता केन्द्र भाव प्रदर्शन कर न पारती नवीन पुणी राजनैतिक व्यापार कमिटी बीजेडी को फेरीपारे दल गठनर प्रारंभिक समय यह कमिटी दलर राजनैतिक निष्पत्ति नेउथिले एबे सेभली कमिटी गठन कर असंतोष प्रशमित करने को चेष्टा करिपारंती बीजेडी सभापति रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।